बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज आहरी 5 दिन घन कुहुड़ी बढ़ तापमात्रा सेपटे प्रबल छेचिब 10 रु 14 पर्यंत प्रबल बर्षिब राज्यर 17 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग जानिबा संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संगसाथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतो जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछोंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाते तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजाय रखतांतो तेबे राज्यर उपकूलवर्ती किसी अंचल में रातिर तापमात्रा कमी उत्तर ओडिशार किसी स्थान में सर्वनिम्न तापमात्रा बढ़ी तेबे एभली स्थिति आहरी 5 दिन पर्यंत लगी रही आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाइए। आज पुरी में रातिर तापमात्रा 19 डिग्री छुईब गोपालपुर और छतरपुर में 18 चांदवाली नयगढ़ और पारादीप में 17 डिग्री रही पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान कर गत 24 घंटा मध्य जी उदयगिरी में सर्वनिम्न तापमात्रा 8.2 डिग्री रेकर्ड होता बेले संबलपुर में सर्वाधिक 31.7 डिग्री रही जानवाक मिली। एपटे आसंता सप्ताह बंगोपसागर सृष्टि हो पारे लघुचाप 10 रु 14 तारीख पर्यंत राज्यर समस्त स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होवार संभावना रही है पाणीपाग विभाग सूचना देछे। तेणु सतर्कता अवलंबन करने भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर समस्त को सतर्क कर दि जाइए। या सहित अन्य पक्षे 10 रु 12 मध्य केन्द्रीय बंगोपसागर सहित संलग्न उत्तर बंगोपसागर अंचल में झड़ वर्षा सहित 40 रु 50 किलोमीटर बेगर पवन बहर संभव रही है। तेणु यह समय मत्स्यजीवी मानक समुद्र को न जावाई परामर्श दि जाइए। पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार आसंता 2 रु 3 दिन मध्य आहरी बढ़ रातिर तापमात्रा एपटे शीत कमिब किंतु घन कुहुड़ी लगी रही सतर्क सूचना जारी कर पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान अनुसार 10 और 11 तारीख में अनुगुल ढेंकानाल कटक भद्रक जाजपुर बौद्ध कंधमाल जिलार अनेक स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा और बालेश्वर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ कलाहांडी मयूरभंज और केन्दुझर जिलार किसी स्थान में वर्षा होईपारे। यह दृष्टि रखी बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक अनुगुल ढेंकानाल पुरी खोर्धा बलांगीर सोनपुर बौद्ध संबलपुर बरगढ़ कलाहांडी और नुआपड़ा जिला ऑरेंज वार्निंग जारी कर पाणीपाग विशेषज्ञ कहते 10 तारीख में बंगोपसागर एक घूर्णिबलय सृष्टि हो यह 11 तारीख दिन लघुचाप और 12 तारीख में अवपात 13 तारीख में गभीर अवपातर रूप नहीं पारे। एपटे राज्यर उपकूलवर्ती किसी अंचल में रातिर तापमात्रा कमी उत्तर ओडिशार किसी स्थान में सर्वनिम्न तापमात्रा बढ़ी कंधमाल जिलार उदयगिरी में पारद 8.2 डिग्री रही बेले फुलबाणी में 11.2 और दारिंगबाड़ी में 10.5 डिग्री रही भुवनेश्वर में पारद 15.5 और कटक में 14.4 डिग्री छुईछे। सेपटे कंधमाल मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर रायगड़ा सुंदरगढ़ और झारसुगुड़ा आदि जिले में शीत स्वाभाविक रही। भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पूर्वानुमान अनुसार आसंता 4 दिन पर्यंत राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा में विशेष परिवर्तन होवार संभावना नहीं परवर्ती समय 2 रु 3 डिग्री पर्यंत रातिर तापमात्रा वृद्धि पाइबा संभावना अच्छी। तेज आज सकाळे खोर्धा कोरापुट और भवानीपाटना में कुहुड़ी दृश्यमान होता बेले आसंता काली सकाळे मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर पुरी कटक खोर्धा और सुंदरगढ़ आदि जिलार किसी अंचल में कुहुड़ी दृश्यमान होवार संभावना रही है।